फ्रेंड्स, अब से मैंने ये डिसाइड करा है कि मैं प्रोडक्ट रिव्यूज़ डालूँगी जो मैं यूज़ कर चुकी हूँ या मैं जो कर रही हूँ करेंटली यूज़। तो मैंने एक वॉच ऑर्डर करी थी। अभी मैं आज कलरफिट प्रो 2X ऑक्सी वॉच के प्रोडक्ट रिव्यू डालूँगी और इसके फ़ीचर्स बताऊँगी कुछ। ये वॉच मैंने अगस्त में ऑर्डर करी थी अराउंड 3000 रुपीज़ की ऑनलाइन फ्लिपकार्ट से। तो ये एक स्मार्ट वॉच है। इसका एक्चुअल प्राइस 5000 था, लेकिन ये मुझे ऑफ़र में पड़ी थी इसलिए 3000 में मिली उस टाइम पे। अभी शायद इसके रेट कम हो चुके हैं, अराउंड 500 कुछ कम हो चुके, तो 2500 की समथिंग मैंने भी एक ऑर्डर करी थी मेरी फ्रेंड के लिए। तो अब मैं इसके फंक्शंस बताऊंगी। ये टोटली स्मार्ट वॉच है। इसमें 2-3 कलर्स थे, ब्लू था एंड अब येलो ग्रे कुछ समथिंग था, बट मैंने ब्लैक करी क्योंकि ब्लैक एक स्टैंडर्ड लगता है कलर। इस वॉच को यूज़ करने से पहले अपने मोबाइल में नॉइस का एक ऐप रहता है, उसको इंस्टॉल करना पड़ता है, तो वो कर लेना फर्स्ट। देखिए, मैंने ऐप को इंस्टॉल कर चुका है अपने फ़ोन में। अब मैं इसको स्टार्ट करती हूँ। ये साइड में एक बटन है, इससे स्टार्ट करते हैं वॉच। अभी टाइम 1:30 ये टाइम का है। आप इसका जो डेस्कटॉप है इसको चेंज कर सकते हो। ये फ्रंट वाला जो वॉलपेपर है इसका। अब सेकेंड, इसको अपन ऐसे, अगर आप कहीं बाहर आउटडोर वॉक कर रहे हो या आपको जानना है कि आपने कितने किलोमीटर चल रहा है, कितनी कैलोरी बर्न हुई है आपकी, तो आप ऐसे कर सकते हो। यहाँ से जाइए, ये स्पीड मोड में जाइए, आउटडोर वॉक पे क्लिक करिए। ये देखिए टाइम स्टार्ट हो जाता है। आप जब भी कहीं बाहर जाए तो ऐसे करिए, तो ये स्टार्ट हो जाता है कि आपने कितना वॉक कर चला, कितनी हार्ट बीट से कितना किलोमीटर चला। ठीक है, यहाँ पे और भी चीज़ें देखिए, आपकी ढेर सारी चीज़ें, पल्स, कैलोरी और सब चीज़ें दिखाएंगा, हार्ट बीट। सेकेंड है, आपको हार्ट रेट जानना है तो आप पहने और इससे हार्ट रेट पता चलता है आपका कितना चल रहा है पल्स। ठीक है, अभी मैंने वॉच को पहना नहीं है इसलिए वो नहीं बता पाएगा, लेकिन आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं हार्ट पल्स को जानने के लिए, हार्ट रेट को। और ये जो सेकेंड ऑप्शन है, ये इससे आप अपने ब्लड ऑक्सीजन लेवल जान सकते हैं, जो ऑक्सीमीटर में यूज़ होता है। या ऑक्सीमीटर नहीं है आपके पास तो आप इसका यूज़ कर सकते हो इससे जानने के लिए। अभी मैंने पहना नहीं है तो ये भी नहीं बताएगा। अब मैं आपको वॉच की सेटिंग्स बताऊंगी कि कैसे डायलर चेंज होता है। डायल सामने का फ्रंट वाला, सेटिंग्स में जाते हैं, ये जो फर्स्ट डायल वाला ऑप्शन है उस पर क्लिक करिए। यहाँ पे देखिए बहुत सारे डायल्स, आपको जो चाहिए आप उसमें क्लिक कर सकते हो। अभी मैंने फर्स्ट वाला चूज़ करा है तो वही सेट बाय डिफ़ॉल्ट, ये ठीक है। और आपको बैक जाना है तो आप ये जो साइड में बटन है उसको पुश करिए, देखिए। और मेन चीज़ ये है कि आपके फ़ोन पे अगर मोबाइल पे किसी का कॉल आता है तो आप देख सकते हो किसका कॉल आ रहा है वॉच में, और आप उसको उठा नहीं सकते, लेकिन वॉच में ये है कि आप डिक्लाइन कर सकते हो, सिर्फ कैंसिल कर सकते हो कॉल को। रिसीव तो आपको अपने फ़ोन से करना पड़ेगा। तो ये स्मार्ट वॉच की कुछ खासियत। वॉच बहुत अच्छी है, आपका ऑक्सीजन लेवल बताएंगी, हार्ट रेट बताएंगी, आप कितने किलोमीटर्स चल रहे हैं, कितनी कैलोरीज बर्न हुई है, आपको किसका कॉल आ रहा है, आप म्यूज़िक को स्टार्ट कर सकते हो, आप कॉल को डिक्लाइन कर सकते हो, आप अलार्म लगा सकते हो। ये कुछ बेसिक चीज़ है। और हाँ, आपको अगर अपना फ़ोन चार्ज करना है तो इसमें एक चार्जर भी दिया हुआ है। देखिए, ये चार्जर है, ये यूएसबी केबल दी थी इस वॉच के साथ में हमें। तो इस यूएसबी केबल को आप किसी भी अडेप्टर में लगा सकते हो, आपके नॉर्मल चार्जर में लगा सकते हो, किसी में भी। तो इस यूएसबी केबल, ये मैग्नेटिक यूएसबी केबल है, आपको सिर्फ यहाँ पे सिर्फ ऐसे रखना है, ये मैग्नेट से जैसे ही स्टिक हो जाती है। देखिए, आप ऐसे इसको किसी भी अडेप्टर में लगा सकते हो चार्ज करते टाइम पे, ये पीछे होता है। और इसकी चार्जिंग अगर आप डेली भी यूज़ करते हो 8 आवर्स तो ये 1 वीक तक के चलेगी, वरना नॉर्मली स्टैंड बाय मोड में 45 डेज़ तक के चलेगी। तो आप ले सकते हो। ये मुझे बहुत अच्छी लगी, मैंने 2-3 ऑर्डर करी है ये वॉच, तो मेरे लिए तो बेस्ट है। अगर आपको स्मार्ट वॉच लेना है तो ये नॉइस की कलरफिट प्रो 2 ऑक्सी बहुत बेस्ट है, आप ले सकते हैं। ऑनलाइन ही प्रेफर करूँगी मैं कि ले। एंड थैंक यू, अगर आपको ये प्रोडक्ट रिव्यू अच्छा लगा हो तो थैंक यू।